सर क्या नाम है आपका? सर हेमंत कुमार। सर मैं यूपी पुलिस में हूँ। मेरे बैक में थोड़ा यहाँ बॉडी स्ट्रक्चर से ऐसा लगता है कि तिरछा हो गया और एक सांस में थोड़ा वो होती है, सांस में प्रॉब्लम हो रहा है, सांस लेने में ना? लेने में डोर्सल स्पाइन में स्पाइन में पेन था। डोर्सल स्पाइन का प्रॉब्लम ये प्रॉब्लम होता है सर। अब लेके देखना सर, पूरा लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ट्राई अगेन, छोड़े। कैसा लग रहा है सर? अब रिलीफ है काफ़ी। तो सर जैसे ही आपने फर्स्ट सिटिंग लिया, पहला सिटिंग है आपका, तो विदाउट मेडिसिन था, जी तो आपका क्या एक्सपीरियंस रहा, थोड़ा बताएंगे सर? काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहा और ये नई टेक्नोलॉजी है, थोड़ा बहुत अच्छा है, बिना मेडिसिन के थी, जी जी। लगभग 90% प्लस। तो ये परमिशन के लिए आपका वीडियो ले सकते हैं सर जी। यूट्यूब के लिए? जी। ओके सर, थैंक यू।